Hello everyone, I'm Trupti and you are watching NPC. So late is sahi, but wishing you a very happy Diwali to all my dear students. Kaisi rahi aapki Diwali? I hope aapne kafi enjoy kiya hoga. Because ye festival hi kuch aisa special hai jisme hum apne aap ko rok nahi sakte enjoy kiye. So I wish aapki ye Diwali aapki life mein dher sari khushiyan aur success lekar aaye. Bas isi ke saath hum start karne ja rahe hain. New chapter and that is all about the light reflection and refraction. Okay, so the important points will be the introduction and reflection of light. Firstly, we will deal introduction and after we will discuss the reflection of light. Okay, so let's begin our class with the introduction. In introduction, we'll talk about the general concept of light and also we'll discuss some properties of light. So let's begin. Imagine you are in a dark room and in that room you can't see anything. Why? Just because of there is no light in that room. But if we lighting up the room, you can see anything. So ye cheez kyun hui? Agar ek dark room hai जिसमें काफ़ी सारे ऑब्जेक्ट रखे हुए हैं, आप किसी भी चीज़ को देख नहीं पा रहे, बट जैसे ही आपने लाइट ऑन की सभी ऑब्जेक्ट विजिबल हो जाते हैं. तो ये फिनोमिना क्या है? एक्चुअली ये लाइट है. लाइट के सोर्स के थ्रू लाइटिंग रेज जो है वो ऑब्जेक्ट पर इंसिडेंट होती है, देन हमारी आइज तक पहुँचती है. आई रिकग्नाइज करके माइंड को इंस्टॉल करता है एंड दैट हम समझ पाते हैं कि ये ऑब्जेक्ट है. ओके, सो ये सारी प्रोसेस होती है इस लाइट के फिनोमिना में. जनरल अगर आप डेफिनेशन की बात कर रहे हैं तो लाइट इज़ अ फॉर्म ऑफ एनर्जी दैट इनेबल अस टू सी एनीथिंग. ओके, मींस किसी भी चीज़ को देखने के लिए जो एनर्जी यूज होती है दैट इज़ द लाइट. ओके, जैसे लाइट एनर्जी जो है उसी तरह इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है, मैकेनिकल एनर्जी होती है, तो इसी तरह से हमारी लाइट एनर्जी. ओके, अब बात करें प्रॉपर्टीज़ की, तो फर्स्टली स्पीड ऑफ लाइट. स्पीड ऑफ लाइट जो है, आज तक ऐसा कोई भी पार्टिकल रिसर्च नहीं हुआ है जिसकी स्पीड लाइट के इक्वल हो या फिर लाइट से ज़्यादा हो. ओके, so the speed of light is about the 3×10⁻⁸ meter per second. Here meter per second is the unit of velocity. Okay, velocity or we can say speed in vacuum or we can say free space or air. Okay, so air mein light ki jo speed hoti hai is about 3×10⁸ meter per second. If we change the medium, okay, suppose in a water, so the speed will be 2.25×10⁸ meter per second, and in glass it is about the 2×10⁸ meter per second. Okay, you can see if we change the medium the velocity will be changed because of the dense. The second property will be the rectilinear propagation. Rectilinear propagation means light travels in a straight line. Okay, straight line mein light ka travel karna, it is rectilinear. And third and fourth one, reflection of light and refraction of light, that will cover in this chapter. Okay, and the fifth one, dual nature of light. So particles एंड वेव. लाइट जो है वो पार्टिकल के फॉर्म में भी होती है, वेव के फॉर्म में भी होती है. ड्यूअल नेचर होता है लाइट का, ये हम हायर क्लास में स्टडी करेंगे. ओके, अभी फ़िलहाल आपको सिर्फ ये जानना ज़रूरी है कि लाइट जो है वो ड्यूअल नेचर में होता है. इट इज़ अ पार्टिकल एंड वेव. चलिए स्टार्ट करते हैं वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, दैट इज़ द रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट. इन रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट देर इज़ अ बीम incident on a polished surface and bounce back in a same medium. Okay, देखिए एक incident ray है, that is AO, A to O,
इसका डायरेक्शन भी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ए टू ओ इंसिडेंट होती है इस पॉलिश्ड सरफेस पर। आप इसे प्लेन मिरर भी सपोज कर सकते हैं एंड देन ये रिफ्लेक्ट हो जाती है, बाउंस बैक हो जाती है इन अ सेम मीडियम, इसी मीडियम में वापस से बाउंस बैक हो जाती है। तो ये जो फिनोमिना है दैट इज द रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। इस डायग्राम में आप देख पा रहे हैं कि ये जो आप सरफेस ले रहे हैं इसके परपेंडिकुलर में अगर आप लाइन ड्रॉ करें सो दैट इज द नॉर्मल। नॉर्मल क्या होता है, जो भी आप सरफेस ले रहे हैं, आप सरफेस इस तरह से लिया तो इसके परपेंडिकुलर ये है। सरफेस आपका किसी भी तरह से, अगर आप सरफेस ये सरफेस सपोज करते हैं सो इट इज द नॉर्मल। सो आपका जो नॉर्मल है इंसिडेंट रे के बीच में जो एंगल क्रिएट हो रहा है दैट इज आई, एंड नॉर्मल एंड रिफ्लेक्टेड रे के बीच जो एंगल क्रिएट हो रहा है दैट इज द रिफ्लेक्टेड एंगल। इट इज द इंसिडेंट एंगल एंड इट इज रिफ्लेक्टेड एंगल। ये जो टू एंगल्स हैं वो वेरी इंपॉर्टेंट है इन दैट कॉन्सेप्ट रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। हियर वी कैन स्टडी द टू लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। टू इम्पॉर्टेंट लॉज हम स्टडी करेंगे जो कि आपके जनरली प्लेन मिरर में अभी हम स्टडी करने वाले हैं आगे, प्लेन मिरर और स्फेरिकल मिरर, और जो रेगुलर मिरर्स हैं उनमें ये रूल्स फॉलो होते हैं, जो इरेगुलर होगा उसमें ये रूल फॉलो नहीं होगा। सो द लॉज विल बी, फर्स्ट वन इज द एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन इज इक्वल। मीन्स आई इज इक्वल टू आर। आई इज द एंगल ऑफ इंसिडेंट एंड आर इज द एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। सो फर्स्ट वन इज दैट एंड सेकेंड इज इंसिडेंट रे नॉर्मल एट द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन एंड रिफ्लेक्टेड रे ऑल आर लाई इन द सेम प्लेन। ये तीनों जो हैं वो एक ही प्लेन में है, आपको दिखाई दे रहा होगा ये एक प्लेन है और इन तीनों जो रेज हैं वो सेम प्लेन में लाई करेंगे। सो दैट विल बी द सेकेंड वन। तो टू लॉज जो हैं वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। और ये रूल्स जो हैं, ये लॉज जो हैं, उन लॉज को फॉलो करेंगे हम आगे के कुछ इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स में। सो लेट्स गोइंग ऑन अ न्यू टॉपिक। टिल नाउ वी वर डिस्कस अबाउट द इंट्रोडक्शन एंड रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट एंड नाउ विल टॉक अबाउट द मिरर्स। एंड दैट विल बी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द अपकमिंग टॉपिक्स। सो जनरली देर आर टू मिरर्स, प्लेन मिरर्स एंड स्फेरिकल मिरर। फर्स्टली विल डील अबाउट द प्लेन मिरर। प्लेन मिरर इज अ टाइप ऑफ मिरर दैट कैन बी अ स्ट्रेट लाइन। आप देख पा रहे होंगे ये जो रेड कलर से एक स्ट्रेट बना हुआ है दैट इज द प्लेन मिरर। अब प्लेन मिरर को किस तरह यूज करते हैं एंड प्लेन मिरर के थ्रू आपका जो इमेज है वो कैसे बनता है, उसका नेचर क्या होता है। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो आप डायग्राम में देख सकते हैं देर इज अ ऑब्जेक्ट ए बी इज द ऑब्जेक्ट ऑफ हाइट एच एंड द रेज विल बी इंसिडेंट ऑन द प्लेन मिरर। अब ये इम्पॉर्टेंट थिंग है कि किसी भी ऑब्जेक्ट की इमेज को फॉर्म करने के लिए मिनिमम आपको टू रेज चाहिए। टू रेज होगी तभी इमेज फॉर्मेशन होगा, अदरवाइज देर इज नो इमेज इन दैट पॉइंट। सो द रेस विल बिकम एंड इन दिस वे। यहाँ पे देख सकते हैं आप पैरेलल, ये पैरेलल रेज है, यहाँ से चल रही है तो ये पैरेलल रेज है एंड दैट विल बी द अदर वन। सो आपको एक और चीज़ याद रखना है कि अगर पैरेलल रेज हैं तो वो प्लेन मिरर पर इंसिडेंट होके वापस से रिटर्न हो जाएंगी इन द सेम पाथ। एंड दिस रे इज इंसिडेंट ऑन अ सेंटर पॉइंट ऑफ दैट मिरर। सो हियर इज द फॉलो
the reflection, laws of reflection, and yes, incident angle will be I and reflected angle will be R. Okay, ये जो line है ये आपका normal है, just because of the plane mirror के perpendicular अगर आप line draw करेंगे, so that is the parallel. हमने laws of reflection में भी study किया है. So I and R यहाँ पे follow होंगे laws of reflection. So I is equals to R. तो इसके through आपके प्लान मिरर के थ्रू आपका जो इमेज फॉर्मेशन है, दैट इज़ अगर आप इस रे को बैकवर्ड डायरेक्शन में इंक्रीज करेंगे, सो दैट विल बी द इंटरसेक्ट एट पॉइंट ए डैश. ओके, एंड दैट विल बी द बी डैश. सो ए डैश बी डैश इज योर इमेज ऑफ ऑब्जेक्ट ए बी. ओके, सो द हाइट विल बी एच डैश. ओके, तो यहाँ पर प्लान मिरर के थ्रू आपको जो इमेज फॉर्मेशन हुए है, दैट इज़ द वर्चुअल इमेज. वर्चुअल इमेज मीन्स जो रेज हैं इंटरसेक्ट हुई है जिसके थ्रू आपको इमेज मिली है, दैट रेज आर नॉट रियल. ओके, ये जो रेज हैं दैट विल बी द रियल रेज. ये जो रेज हैं ये रियल हैं, बट ये आपने बैकवर्ड डायरेक्शन में इंक्रीज किया हुआ है. ओके, सो दिस आर नॉट रियल, सो वर्चुअल इमेज. सेकेंड वन इज इरेक्ट. इरेक्ट मीन्स स्ट्रेट, सीधा. अगर आप अपने आप को मिरर में देखेंगे तो आपका जो टॉप है वो आपका फेस दिख रहा है एंड बॉटम जो है वो आपका फुट दिख रहा है. तो ये इंटरचेंज नहीं होगा, आपका जो टॉप है वो फुट नहीं देखेगा. सो दैट इज द इरेक्ट. इरेक्ट मीन्स सीधा, स्ट्रेट. बिहाइंड द मिरर, यहाँ पे मिरर के पीछे वाले हिस्से में ही आपको इमेज मिल रही है. ओके, एंड यस, साइज ऑफ इक्वल मीन्स ऑब्जेक्ट साइज एंड इमेज साइज विल बी इक्वल, मीन्स एच इज इक्वल्स टू एच डैश. ओके, एंड लैटरली इन्वर्टेड. इन्वर्टेड मीन्स क्या होता है, आपका जो राइट है वो इमेज का लेफ्ट होगा, आपका जो लेफ्ट है वो इमेज का राइट होगा. सो दिस आर द फीचर्स ऑफ द प्लेन मिरर. सो स्फेरिकल मिरर्स, स्फेरिकल मिरर्स आर ऑफ टू टाइप्स, दो टाइप के होते हैं, कॉनकेव मिरर होता है एंड कॉन्वेक्स मिरर होता है. कॉनकेव मिरर में जो पॉलिश सरफेस होती है दैट इज द इनवर्ड. ओके, एंड एज कंपेयर टू द कॉन्वेक्स इट इज आउटवर्ड. ये जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है मीन्स जहाँ से रेज रिफ्लेक्ट होगी दैट इज द आउटवर्ड. ओके, सो कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर. Now we'll talk about the some important parameters of the concave mirror as well as convex mirror. Okay. So the parameters of mirror. Generally होता ये है कि हमारा जो spherical mirrors है, चाहे वो concave हो या convex हो, वो किसका part होता है, एक sphere का. Okay. ये जो sphere है ये होलो स्फीयर होता है, उसका ही पार्ट, उसका ही हम थोड़ा पार्ट कट कर देते हैं और उस पर पॉलिश कर देते हैं तो वो स्फेरिकल मिरर्स बन जाते हैं, फॉर्म हो जाते हैं. तो यहाँ पर क्या होता है कि जो स्फीयर है उसका एक पर्टिकुलर सेंटर होता है एंड दैट सेंटर विल बी द सेंटर ऑफ कर्वेचर. ओके, इस सेंटर पॉइंट को आप सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलते हैं एंड इट इज़ डिनोटेड बाय द लेटर सी. सी, कैपिटल सी से इस सेंटर ऑफ कर्वेचर को डिनोट करते हैं. एक्चुअली ये पार्ट स्फेरिकल मिरर का नहीं है, ये आउटवर्ड है इसके, बट स्फीयर जो कि स्फेरिकल मिरर का एक पार्ट है उससे बना हुआ है, स्फीयर का ये सेंटर है. ओके, एंड सेकेंड वन इज पोल. पोल इज सेंटर पॉइंट ऑफ द रिफ्लेक्टिंग सरफेस. ये जो आप रिफ्लेक्टिंग सरफेस ए भी ले रहे हैं, स्फेरिकल मिरर का जो सेंटर पॉइंट है दैट इज द पोल. ओके, सो हियर इज द पोल एंड इट इज डिनोटेड बाय लेटर पी. पी एंड सी, इफ वी जॉइन द पी एंड सी विथ एन इमेजिनरी लाइन एंड दैट लाइन विल बी द प्रिंसिपल एक्सिस. प्रिंसिपल एक्सिस होता है. अगर आप सी और पी को ज्वाइन करके एक लाइन ड्रॉ कर दे, एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ कर दे, तो वो लाइन होती है प्रिंसिपल एक्सिस. ओके, ये प्रिंसिपल एक्सिस होगी. नाउ विल टॉक अबाउट द रेडियस ऑफ कर्वेचर.
सो रेडियस, रेडियस मीन्स जैसे आप सर्कल का रेडियस इमेजिन करते हैं, बस वैसे ही यहाँ पे स्फेरिकल या स्फीयर का जो रेडियस होगा दैट इज द सेंटर पॉइंट से आप ऑब्जर्व करते हैं किसी भी पॉइंट के थ्रू। तो यहाँ हम पी से सी के बीच की जो डिस्टेंस है उसी को बोलते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। ओके, एंड इट इज डिनोटेड बाय कैपिटल आर। ओके, सी से पी के बीच की जो डिस्टेंस है दैट इज रेडियस ऑफ कर्वेचर। एंड द अपर्चर, तो अपर्चर ये जो होता है रिफ्लेक्टिंग सरफेस दैट इज द अपर्चर, जहाँ से जिस पार्ट से रेज इंसिडेंट होती है, रेज रिफ्लेक्टेड होती है, दैट पार्ट विल बी द अपर्चर। नाउ वील टॉक अबाउट द फोकल लेंथ एंड फोकल पॉइंट। ओके, अगर आप इमेजिन करें कि इन्फिनिटी से रेज आ रही है, इंसिडेंट हो रही है, कॉनकेव मिरर या कॉन्वेक्स मिरर, किसी भी मिरर को आप सपोज कर सकते हैं। हमने सपोज किया यहाँ कॉनकेव मिरर। ओके, ये इन्फिनिटी से रेज आ रही है। ओके, एम डी। अब ये जो रिफ्लेक्ट होगी, ये रिफ्लेक्शन जो है वो प्रिंसिपल एक्सिस के एक पॉइंट पर मीट होंगी। ओके, और इस पॉइंट को बोलते हैं फोकल पॉइंट, दैट इज द फोकल पॉइंट, एंड द डिस्टेंस बिटवीन द पोल एंड फोकल पॉइंट विल बी द फोकल लेंथ। ओके, एंड इट इज डिनोटेड बाय एफ, स्मॉल लेटर में एफ से डिनोट करते हैं फोकल डिस्टेंस को। ओके, या फोकल लेंथ को। एंड जो फोकल लेंथ होती है दैट इज हाफ ऑफ रेडियस ऑफ कर्वेचर, मीन्स जो आर जो है वो 2f के इक्वल होता है। ओके, सो दिस पॉइंट विल बी इम्पोर्टेंट। ये जो है आपके जनरल पैरामीटर, जनरल एलिमेंट्स हैं जो कि एक कॉनकेव मिरर या कॉन्वेक्स मिरर को समझने के लिए, उसमें इमेज के फॉर्मेशन के लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है। ओके, अब हम नेक्स्ट वीडियो में इमेज फॉर्मेशन डिस्कस करेंगे। डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस पर अगर आप ऑब्जेक्ट को रखें तो इमेज आपके फॉर्म कैसे होगी, उसकी साइज़ क्या होगी, उसकी नेचर क्या होगी, ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ओके, सो टिल देन कीप वॉचिंग एंड कीप लर्निंग। थैंक यू सो मच।